दोस्तों आप देख सकते हैं एक चिड़िया ये तालाब में क्या पकड़ लिया है, जो कि उसको दिखने में कैसा लग रहा है। आप देखो पानी में उतना कैसे ढूंढ लिया वो, आप देख सकते हैं। जो कि वो कुछ होगा उसको अपने पेट के लिए निकाल रही है, लेकिन कितना सोचो दिमाग लगा कहाँ से कैसे ढूंढ लिया है वो उतना पानी में।